शंकर जय जय। भगवान शिव को भोले के रूप में भी जाना जाता है। शिव भक्त उन्हें प्रसन्न करने के लिए तमाम तरह के उपाय करते हैं, किंतु क्या आप जानते हैं शिव को प्रसन्न करने के लिए केवल उनके नाम का स्मरण ही पर्याप्त है। भगवान शिव अपने प्रिय भक्तों पर कृपा करने के लिए उनके द्वारा प्रकट प्रेम और दया ही देखते हैं। शिवपुराण में भी लिखित है कि यदि शिव को प्रसन्न करना है तो केवल उनके नाम का जाप या शिवपुराण का पाठ ही काफ़ी है। सोमवार का दिन भगवान शिव और देव चंद्रमा के रूप में पूजा जाता है। कहते हैं भगवान शिव ने चंद्रमा पर विशेष कृपा की और उन्हें अपने मस्तक पर धारण किया। चंद्रमा को श्राप से मुक्त कर उन्हें निरोगी और सुंदर काया का वरदान दिया, इसलिए भगवान शिव और चंद्रमा का पूजन काफ़ी लाभकारी सिद्ध होता है। आइए अब आपको बताते हैं शिवपुराण पढ़ने के क्या क्या फायदे होते हैं। शैव मंत संप्रदाय के लिए ये पवित्र ग्रंथ है। इस धार्मिक ग्रंथ में शिव महिमा का वर्णन है। धार्मिक मान्यता के अनुसार शिवपुराण का पाठ करने से मनोकामनाएँ पूर्ण हो जाती हैं। शिवपुराण को करने से घर की नकारात्मकता दूर होती है। यदि कोई दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने का प्रयास कर रहा है तो वह अपने आप ही शांत हो जाता है। यदि दाम्पत्य जीवन में संतान सुख प्राप्त नहीं हो रहा है तो शिवपुराण का पाठ करने से जल्द ही संतान सुख प्राप्त होता है, क्योंकि एक प्रचलित कथा के अनुसार जब जामंती ने श्री कृष्ण से संतान की इच्छा प्रकट की तब श्री कृष्ण ने शिव की तपस्या कर सांब को प्राप्त किया। इसलिए निसंतान भी शिवपुराण का पाठ कर महादेव से आशीर्वाद ले सकते हैं। यदि किसी के कार्यों में बाधा आती है तो शिवपुराण का पाठ करें। सोमवार के दिन शिव पूजा में शिवपुराण का पाठ किया जाए तो भोलेनाथ अति प्रसन्न होते हैं, लेकिन कई बार हम अज्ञानतावश शिवपुराण को पढ़ते समय सावधानी नहीं बरतते हैं, जिसका वास्तविक फल हमें प्राप्त नहीं हो पाता है। इसलिए शिवपुराण को पढ़ते समय हमें कुछ जानकारी सावधानियां अवश्य ही बरतनी चाहिए। शिवपुराण को पढ़ने से पहले मन और तन दोनों ही शुद्ध होने चाहिए। स्नान के बाद नए नए साफ वस्त्र धारण करें। किसी के प्रति कोई द्वेष ना रखें। किसी भी व्यक्ति का अनादर ना करें। सात्विक आहार ग्रहण करें। तामसिक आहार और पदार्थ का त्याग करें। शिवपुराण का पाठ करने से पहले या बाद में किसी का दिल भी ना दुखाएं। हर हर शंकर जय जय शंकर हर।